सबसे पहले हम क्या लेते हैं, ये हमारा क्या है, ये हमारा एक बीकर है। बीकर में सबसे पहले हम पानी भरेंगे। हमने क्या किया, बीकर में पानी भरा। उसके बाद ये हम जानते हैं क्या, ये हमारा वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क है, इसे हम कहते हैं वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क। हमने क्या किया, वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में थोड़ा सा पानी लिया। उसके बाद हम क्या करते हैं, वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में हम थोड़ा सा, ये हमारा क्या कास्टिक सोडा है, कास्टिक सोडा पानी के साथ रिएक्ट करता है तो क्या होता है, हमारा हीट होता है। पुनः हम करेंगे जो कि हमारे एल्यूमिनियम फाइल है, ये हमारा क्या है, एल्यूमिनियम फाइल है। हमने एल्यूमिनियम फाइल को क्या किया, छोटे छोटे टुकड़ों के पीसेस करके हमने इसमें डाल दिया है। हम देखेंगे पानी में क्या हो रहा है, धीरे धीरे हमारा बुलबुला बन रहा है, गैस बनना क्या हो गया, स्टार्ट हो गया है। वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में हमने क्या किया, हमने कैप लगा दिया, जिससे क्या होगा कि हम हाइड्रोजन गैस को एक जगह इकट्ठा कर सकते हैं। एक लोग इधर आओ, एक लोग इधर आओ, एक लोग इधर आओ। इसमें क्या करो, यहाँ पर माचिस की तेल लगा जला के, अभी देखना है विस्फोट करे, आवाज करेगा। गैस तो बहुत तेज है, क्या होता है पता नहीं। अरे लाओ, जला के लाओ, जला के लाओ, क्योंकि हमारे हाथ बहुत हीट हो गए हैं। ये कौन सा गैस जल रहा है इसमें, ये मेरी हाइड्रोजन गैस है, जो क्या कर रहा है, पिट पिट की आवाज के साथ के जल रहा है। उसके बाद अगर तेजी से विस्फोट कराना हो, आवाज निकल रहा है सर, और तेज विस्फोट कराएं, अब इसको दगाएं। मिल गया। हम क्या करें, हाइड्रोजन गैस के बैलून को दगाएंगे।